फ्रेंड्स, वेलकम बैक। एंड आज के ट्यूटोरियल में आपको मैं ये बताऊंगा कि सैमसंग के मोबाइल फ़ोन्स में जिनमें वन यूआई है उनमें हम कैसे 3D साउंड्स को एक्टिव कर सकते हैं। और साथ ही साथ और एक चीज़ बताऊंगा, एक एडिशनल फीचर है। अगर एम सीरीज़ का अगर आप कोई भी सेल फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो आपको ईज़िली मिल जाएगा। तो सेटिंग्स में जाने के बाद एक्सेसिबिलिटी में जाना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद खैर अभी तो मैं यहाँ पे 3 फंक्शंस ऑलरेडी यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से 3 फंक्शंस हैं। सबसे पहला तो एम्बिएंट साउंड लेफ़्ट राइट चैनल जो कि 3D साउंड वाला है, और नोटिफिकेशन। तो हेयरिंग एनहांसमेंट में जाने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा लेफ़्ट एंड राइट। तो देखिए नीचे ऑप्शन देख रहे हैं मोनो ऑडियो। एक वीडियो में बताया गया था जिसमें कि अगर ये एक्टिव होता है तो फिर लेफ़्ट राइट चैनल काम नहीं करता, तो डायरेक्टली साउंड आती है। हेडफोन्स में 3D साउंड नहीं आ सकती। तो वैसे ही है, उसी का ये कंट्रोल पैनल है लेफ़्ट एंड राइट वाला। इसको आपने ऑन कर दिया तो डायरेक्टली जो हेडफोन से जो भी आवाज़ आएगी ना 3D साउंड ख़त्म हो जाएगी, जस्ट एक स्ट्रेट साउंड आएगी। इसको चलो अभी मैंने ऑफ़ कर दिया। उसके बाद एक ऑप्शन है यहाँ पे, देखिए एम्पलीफाई एम्बिएंट साउंड। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब आप इसको ऑन करेंगे, खैर अब देखिए ऑफ़ करके मैं इसको ऑन करता हूँ, तो ऑन करने पे यहाँ पे नीचे एक सिंबल बन जाएगा। अब कभी आप हेडफोन्स लगाएंगे तो आपको सीरियसली आपको ऐसा लगेगा कि आपने हेडफोन्स लगा के आपको आसपास की हर एक छोटी से छोटी आवाज़ जो है ना वो आपको सुनाई देगी इसमें। सो ये आप एक ऑन करके एक बार ट्राई कर सकते हैं। ठीक है, ये एक एडिशनल फीचर था। खैर आज के लिए तो इतना ही। थैंक यू सो मच, आपसे फिर मिलते हैं। बाय।